फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आपका स्वागत है पहले वीडियो में पीसी कार्ड के हमारी तरफ से। आज हमारे साथ है धर्मवीर जी आए हैं। ये वीडियो एडिटर है, छोटू सिंह नावना जी यूट्यूब चैनल है उनका। मारवाड़ी सॉन्ग्स गाते हैं और बहुत ही सुंदर गीत गाते हैं वो। हम उनके लिए सिस्टम बिल्ड कर रहे हैं यहाँ पे। हमने जो स्पेसिफिकेशन पसंद करी है उनके लिए, उनकी वीडियो एडिटिंग के लिए i9 12 जनरेशन 12900K ले रहे हैं हम। क्यों कि सबसे वन ऑफ द बेस्ट प्रोसेसर आज की तारीख में अवेलेबल जो है मार्केट में। हम साथ में इसमें इसको पेयर अप कर रहे हैं 16 GB ऑफ रैम, 2 पेयर लगा रहे हैं ADATA XPG की। ये इसलिए लगा रहे हैं कि वीडियो प्रोसेसिंग का काम है उनका तो बेटर रहेगा, इसलिए साथ में हम इसको ना पावर अप जो कर रहे हैं 16 AMD Radeon 6600 ग्राफिक कार्ड के साथ में कर रहे हैं। बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड है ये, आपके लिए वीडियो एडिटिंग प्रोसेसिंग के लिए बहुत अच्छा काम करता है। हम जो यहाँ मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का Z690 UD है, वाईफाई मदरबोर्ड के साथ में है, DDR4 रैम बेस्ड है ये भी। बहुत सुंदर बोर्ड है, 4 रैम स्लॉट के साथ में आता है। फ्यूचर प्रूफ रखा है अपन ने इस सिस्टम को, जैसे आगे जाके 2 रैम और लगा सकते हैं। धर्मेश जी इनका एडिटिंग का काम करते हैं ये, तो उनको और आगे रैम नीड पड़ेगी, जैसे रेजोल्यूशन बढ़ेगा तो अपन ने फ्यूचर प्रूफ के रखा है। पीसी कूल डाउन रहे उसके लिए हम बैटरी यूज कर रहे हैं। एमटेक का सिम्फनी 240 ARGB कूलर आता है। ये बहुत ही सुंदर कूलर है, ARGB फैंस के साथ में है। जैसे कि आपने देखा है अपना जो कैबिनेट है ये भी ARGB फैंस के साथ में है, तो बहुत अच्छा एक बिल्ड बनेगा, बहुत ही अच्छा पेयर अप करेगा। पावर सप्लाई हम जो यूज कर रहे हैं यहाँ पे गीगाबाइट की तरफ से है, ये आप देख सकते हो 80+ गोल्ड वाली है। तो जो पावर एफिशिएंसी रहेगी बहुत बेहतरीन बनी रहेगी। इनकी पर्पस को नीड को सब फुलफिल करती है बहुत बेहतरीन तरीके से। और मॉनिटर हमने जो यहाँ पे यूज करा है सैमसंग का यूज कर रहे हैं, 27 इंची है ये, 4K मॉनिटर है, बॉर्डरलेस के साथ में आता है, दिखने में बहुत सुंदर है। इनकी नीड के अकॉर्डिंग बेस्ट है, HDR टेक्नोलॉजी के साथ में है। तो कलर एक्यूरेसी जो इनको मिलेगी इट्स 99% sRGB, तो बहुत ही सुंदर रहेगी। SSD हम जो यहाँ पे यूज कर रहे हैं सैमसंग की 980 1TB यूज कर रहे हैं। वन ऑफ द बेस्ट SSD में से एक अवेलेबल है ये, रिलायबल है, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहती है, तो हम इसलिए ये यूज कर रहे हैं। तो धर्मेश जी क्या कहना चाहेंगे आप इस बिल्ड के बारे में? एक्साइटेड हैं? बिल्कुल, काम बहुत बढ़िया होने वाला है साथ में। तो स्टार्ट करते हैं बिल्ड के साथ में, हम आपके साथ शेयर करते हैं आपके आज की वीडियो के बाद। तो फ्रेंड्स हमारा पीसी बनकर रेडी हो चुका है। जैसे कि आपको बताया था अपन i9 बिल्ड कर रहे हैं वीडियो एडिटिंग के लिए। धर्मवीर जी भी रेडी हुआ है, ये सिस्टम रेडी हो गया, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। कुछ शॉर्ट्स अभी हम आपको शायद शेयर भी कर देंगे, सर आपने देखा होगा कैसा दिखना है। धर्मवीर जी कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस हमारे साथ? बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया रहा आपको? बहुत बढ़िया। हम वेट करेंगे आपके रिव्यू का कि आप शेयर करें, रेंडर निकालें, आप मुझे शेयर करें कैसा लगा आपका एक्सपीरियंस, तो आपका बाकी के साथ हम शेयर कर सकें। हम बाकी सब रिस्पांस देंगे, हम आपको बहुत अच्छा रिस्पांस देंगे इसका। फ्रेंड्स मेक श्योर करें कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। हमारा तो करें। धर्मेश जी का फ्रेंड है जो चैनल चला रहे हैं, जिनके लिए पीसी बिल्ड हुआ है, उनका भी आप चैनल शेयर करें, लिंक हमारे कमेंट्स में डाला हुआ है हमने। बाकी धर्मेश जी आप चैनल नाम बता दीजिए एक बार। चैनल का नाम है छोटू सिंह रावना ऑफिशियल, जो राजस्थान के बेस्ट भजन गायक माने जाते हैं। उनका चैनल शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। ओके, थैंक यू फ्रेंड्स।